बहुत ही खूबसूरत बारिश हो रही है और आज ईस्टर्न की पहली बारिश है ये। हाँ, आप बताएं ईस्टर्न में पहली बारिश जगह है। बारिश हुई है पिछले 2 महीने से यहाँ पर ड्राउट था, बिल्कुल बारिश नहीं थी। आज पहली दफ़ा यहाँ बारिश। कौन सी जगह खड़े हैं हम बाजी? ये हार्बन एंड हिल हिल हाँ, वो सामने है रेडियो सेंटर, रेडियो वो रेडियो FM रेडियो स्टेशन के सामने खड़े नजर आ हैं रहा है, हम। पूरा रेडियो और सेंटर है। बहुत खूबसूरत बारिश है। हमारा दिल चाह रहा है कि बस हम बारिश में नहा लें, लेकिन हम क्या करें, चलो और भीग जाएंगे। शॉपिंग करने आए थे, लेकिन इतनी तेज़ बारिश हो चुकी है कि हम गाड़ी में ही बैठना मुश्किल हो रहा है हमारा। कोशिश कर रहे हैं गाड़ी तक आराम से बगैर भीगे पहुंच जाए। लास्ट मूवमेंट है, हमारी शॉपिंग वगैरह चल रही है, तो हम एक लम्हा भी मिस नहीं करना चाहते अपनी बाजी के साथ। जो हमने वक्त गुजारा बहुत अच्छा, बच्चों के साथ, सबके साथ। बारिश हो रही है बहुत अच्छी टेक्सास में। अब हम कहाँ आए हम लोग? टेक्सास में है ना वहाँ? टेक्सास तो पूरा स्टेट है, हाँ, लेकिन ये ईस्टर्न का सिटी। ये हॉस्पिटल है, मेमोरियल हॉस्पिटल।